So in this video, I'm going to tell you the average of superbikes. So I have taken 3 superbikes in this list, which is under 1000 cc. सो 1000 cc इसलिए मैंने लिया है क्योंकि अगर आप इस बाइक से कम्यूट करना चाहें तो भी आपको ये बाइक काफ़ी कंफर्टेबल एंड पॉकेट फ्रेंडली होगी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। इस वीडियो की लिस्ट में जो 3 नंबर पे बाइक है वो है बेनेली TNT 600i। ये बाइक काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और जो इसका यूएसपी है इस बाइक का, जो इसकी आवाज़ है वो काफ़ी दिल को छूती है जो बाइक लवर्स हैं। इसीलिए ये बाइक काफ़ी पॉपुलर है और ये अंडर 1000 cc है, इसलिए पॉकेट फ्रेंडली भी है और आपको विद इन सिटी भी कम्यूट करने के लिए काफ़ी कंफर्टेबल बाइक है। और बेनेली का जो सबसे पॉपुलर वेरिएंट है वो है 600i। इसका जो मॉडल है वो अपग्रेड कर दिया गया। अभी आपको इसमें TFT इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेंगे, जबकि पहले आपको एनालॉग कंसोल मिलता था। वहीं पे अगर आप फ्यूल कैपेसिटी की बात करें तो आपको 15 लीटर्स का फ्यूल कैपेसिटी मिलेगा इस बाइक में। और इस बाइक के बॉडी एंड ग्राफिक में भी काफ़ी चेंजेस नज़र आएंगे। अगर आप इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो ये बाइक है 600 cc DOHC इनलाइन 4 सिलेंडर। यही वजह है कि इसका जो आवाज़ है वो काफ़ी अच्छी आवाज़ है और 4 सिलेंडर है तो बाइक में वाइब्रेशन जैसी चीज़ तो कुछ होगी ही नहीं। वहीं पर अगर आप इसके माइलेज के बारे में बात करें तो ये बाइक आपको माइलेज देती है 18 किलोमीटर पर लीटर से लेके 20 किलोमीटर पर लीटर तक। सो अगर आप देखें तो 600 cc होने के बावजूद भी ये काफ़ी अच्छा एवरेज देती है। तो हमारी लिस्ट में जो सेकंड नंबर पे बाइक है वो है कावासाकी Z800, जो कि 806 cc के इंजन के साथ मैटेड है एंड इसमें आपको जो मैक्सिमम पावर है वो मिलेगा 113 PS का विद अ मैक्सिमम टॉर्क ऑफ 83 न्यूटन मीटर। अगर इस बाइक के आप इंजन और गियर स्पीड के बारे में बात करें तो ये आपको मिलता है 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ। वहीं पे अगर आप टॉप स्पीड देखें तो इस बाइक का टॉप स्पीड है 233 किलोमीटर पर आवर। सो गाइज ये वीडियो थी हमारे माइलेज के बारे में। सो माइलेज तो बिल्कुल बताना बहुत ज़रूरी है आपको। इस बाइक का भी माइलेज मिलेगा आपको समवेयर अराउंड 15 to 16 किलोमीटर पर लीटर, मतलब 16 का ये एवरेज देती है। तो चलिए मूव करते हैं हम अपने लिस्ट के नंबर 1 बाइक पे, जिसका नाम है CBR 650। इस बाइक के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा क्योंकि ये भी जो बाइक है CBR 650 वो भी काफ़ी पॉपुलर है इंडियन मार्केट में और इसका एवरेज भी काफ़ी अच्छा है और ये पॉकेट फ्रेंडली है। सो गाइज चलिए जानते हैं थोड़ा बहुत इसके की हाइलाइट्स के बारे में। सो गाइज अगर आप बात करें इसके होल सिस्टम के बारे में, जो CBR 650 है ये 0 से 100 जाती है 3.96 सेकेंड में। वहीं पे अगर आप CBR की तरफ से जो क्लेम माइलेज है, जो होंडा क्लेम करती है, ये करती है 21 किलोमीटर पर लीटर के बारे में। लेकिन जो मेरे फ्रेंड के पास जो बाइक है वो जो एवरेज बताता है वो बताता है इस बाइक का एवरेज 19 किलोमीटर पर लीटर ऑन हाईवे। अगर आप सिटी में राइड कर रहे हैं तो आपको 17 किलोमीटर पर लीटर का एवरेज मिलेगा। सो गाइज ये थी वीडियो सुपर बाइक्स के माइलेज को लेके एंड ये मैंने बाइक इसलिए तीनों कैटेगराइज करा है और इन बाइक को अपने लिस्ट में इसलिए रखा है क्योंकि ये ऐसी बाइक है जो हर यंगस्टर अफोर्ड कर सकता है। क्योंकि हम सोचते हैं हायाबुसा या बड़ी बाइक्स इंट्रूडर जैसी, बट जब बाइक लेने की बात आती है तो मेजॉरिटी लोग यही बाइक ले पाते हैं। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड वीडियो को लाइक कर दो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। स्टे फिट, स्टे कूल, बाय बाय, टेक केयर।